आम अठारह साल का लड़का समझ सकता है मैं क्या कह रहा हूँ लड़की समझ लड़कियों तो बहुत तेज़ से समझती हूँ तो अल्लाह ताली ने एक स्पेक्ट्रम ही बढ़ा दिया इमोशंस का मैंने बड़ी इमोशनल बात की इस वक्त की मैंने रैशनलिजिम के अंदर है फिलोफी साफ़ बताइए कि आप अपने कटहरे खड़े करने की कॉन्प्टुलाइसेशन कौन्सेप, कौन्सेप, दें और देखें यही है असली कहानी यही गेम है जो कि असली कॉन्शियस क्रेडेबल लोग ये गेम खेल रहे हैं और है। उसमें सक्सेसफुल हो रहे हैं है। और मैंने भी इस भाई मैं मैं तो तेनाई का राइट सर यंग पेरेंट्स के लिए सर आप क्या एडवाइस करेंगे कि जो यंग पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों में दस साल की उम्र तक ऐसे कौन से तीन ट्रेड्स हैं जो उनको बुनियादी तौर पर जरूर पैदा करने चाहिए आ, कोई आप अगर एडवाइस कर पाए दस साल के बच्चे को तो चले इस नहीं कोई दस साल की दस साल में कुछ नहीं ऐसा होता बारहवें साल का बारहवें साल जो बाद में नहीं हो सकता जी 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 बारह एक दफ़ा क्रॉस हो गई ना तो फिर तीन गाँव कभी भी नहीं होने एक तो आपने हार्डवेयर को छोटा कर दिया दिमाग का साइज ही बारहवें साल तक दिमाग ने पकड़नी है अपनी असली जो है ना जो बन पे आना है छः साल से कम के बच्चे को आपने पढ़ाना नहीं है पढ़ाना नहीं है नहीं। ये जो स्कूलों में डालते हैं ना लोग ये जाती सिखाना जरूर है वैल्यूज सिखाने आपने वो कैसे सिखाना है लेक्चर से साल के बच्चे को लेक्चर नहीं दिया जा सकता लेक्चर देने का जो हिस्सा है ना लेक्चर समझने का वो ये फ्रंट पे फ्रंटल कोटेक्स ये रैशनलिज्म का सेंटर है ये बना ही नहीं होता बारहवें साल से पहले इसको लेकिन क्योंकि ये नहीं बना होता तो हंड्रेड परसेंट में बिक्री करता है वो ड परसेंट में करता है जो उसके सामने हो रहा है, है तो बच्चे असल में तो आईना होते हैं ना जो घर का माहौल होता है वो बच्चे के अंदर से नजर आता है आपको घर में जो कुछ चल रहा है बच्चे कोई से गहरों, दस घरों के बच्चे उठा लेकिन घरों ले, में क्या चल रहा है इतना क्लियर थर्मामीटर है कि कितना बुखार है घर में तो आप अगर बच्चे को ट्रेन करना चाह रहे हैं तो आपको उसके सामने वो काम करने पड़ेंगे वो काम करेंगे वो बच्चा भी शुरू कर देगा वो बच्चा शुरू करेगा उसका ब्रेन उस बेन ट्रेन हो जाएगा सो जो भी मैं बताने लगाऊँ उसके पहले ये ये सांचा देख लें कि अगर आपने 12 साल से काम का बच्चा ट्रेन करना है तो वो काम आपको करने पड़ेंगे खुद करने पड़ेंगे जी करने पड़ेंगे सो फॉर एग्जाम्पल कोई एक मिसाल देते हैं झूठ झूठ बोला किसी बच्चे ने तो माँ बाप को लिटरली इस चीज को सेलिब्रेट करना पड़ेगा झूठ इंग्लिश को मत मद्देनजर रखें उर्दू में सेलिब्रेट का मतलब है इसका अहतमाम करना पड़ेगा कि बहुत बड़ा वाक्य हुआ है बहुत तो ही बड़ा वाक्य हो गया माँ बाप को रिश्तेदारों को बुला के बाकायदा सोग मनाना पड़ेगा कि ये ऐसा क्या हुआ था जो आपने झूठ बोला और उसको हफ्ता दस दिन उसके सामने बात ना की जाए उससे बात ना की जाए उसको पता हो कि मुझे एलियनेट कर दिया गया है, मैं इस घर का हिस्सा नहीं रहूंगी मैंने झूठ बोल दी कोई पिटाई नहीं की क्योंकि आप इंसानी इन, बच्चे को मार नहीं सकते आप याद रखिएगा अल्लाह ने कहीं पर भी इंसानी बच्चे को मारने की इजाजत दी इंसानों को मारना लड़ाई में जाए थे बस पस या फिर कोई ऐसी कोई हद क्रॉस कर रहा है कि जिसने किसी को मार दिया तो उसको फिर मार के बताएं ये किया जो है ये बात तो मैं पिछले आठ नौ सालों से पहले तो जी हाँ मार पड़ चुकी है नहीं मार से क्या होगा उसे कुछ एक गुना पे मार पड़ी वो गुना तो कम याद रखिएगा वसूल मार का दूसरे गुना पर भी मार पड़ी दोनों गुनाहों की एक ही सजा तो पहला गुनाह वापस शुरू हो जाएगा hmm. ये दोबारा से जुमला रिपीट करता हूं आपने पहले गुनाह पर बच्चे को मारा दूसरे गुना पर बच्चे को मारा पहला गुनाह रीएक्टिवेट कर दिया आपने क्योंकि उसको पता भाई दोनों गुनाहों की एक ही सजा है बड़ा गुनाह की वही <laughs> सजा जो छोटे की <laughs> है तो भी बड़ा कर लेते हैं ठीक है तो तो इनकी कोर्ट में में सजा ही एक मिलती है उसी पैकेज जी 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 यू नो आपने इम्यून कर दिया है कि दैट्स द दैट दे कैन डू अब नोटिस किया बच्चे फिर मार के बिना पे रेसिप्रोकेटिवली ब्लैकमेल करते हैं माँ बाप को मारने पे माए डबल रिवॉर्ड देती हैं क्योंकि मारने पे ही बच मारते वक्त बच्चों को माओं को रहम आ रहा होता है वह इसलिए आपको बता रहा हूँ जो टेक्निक ऑर्गेनिक है अल्लाह ने बताई हुई है और सन्नत में है और साइकोलॉजी ने बताई हुई है उसको पहले तो समझ लें कि बच्चे ने अगर झूठ बोला है तो लिटरली इस बारे में प्रॉपर एहतमाम करें कि बच्चे को लगे कि ये मेरे से हो क्या गया है okay. रिश्तेदार आ गए घर में जैसे फोतगी हो गई है फ़ोन पे बुलाए जाए रिश्तेदार लोग आके पूछें उससे उसको शर्मिंदा करने के लिए आंखों में आंखें डाल के कि बेटा वाकई तुम्हारी माँ ने हमें बताया तुमने वाकई झूठ बोला है ये कर दिया। और वो हैरान रह जाए है कि ऐसा मैंने क्या कर दिया और वो सब के सब एक्टिंग इस चीज़ को फॉलो थ्रू करेंगे मिनट का वाक्य नहीं होना चाहिए महीना महीना सो गो ताकि बच्चा सारी उम्र में उसको एक महीना याद रहना है सारी उम्र उसने झूठ नहीं बोलना अगर माँ बाप ने यह महीना सही गुजार लिया और समझें किस तरीके से माँ बाप मिलकर तरबियत करते हैं बिल्कुल इसी तरीके से हर वश की कैरेक्टर बिल्डिंग होती है वश जितने भी औसाफ हैं वो सीरा में पड़े हुए हैं सब सीरा में पड़े हुए उसको अपने माहौल में किस तरीके से आपने नेचुरली ग्रो करना है उसके तरीके यही हैं कि माँ बाप आप याद रखिएगा मातम तो आप कर लेंगे उसके सामने फिर झूठ बोल के दिखाएं आप एक दफा फिर, फिर वो से बता ले बताएगा पता, वो फिर कि तुम लोगों ने इतनी बड़ी गेम की थी वो सारी उम्र बड़े होके ये नवाज शरीफ और रदारियों में प्यार आएगा आपको कि वो इस लेवल का फ्रॉड होगा कि उसको पता चल जाएगा यार तो जेनवन फ्रॉड लोग हैं सो होगा क्या बच्चों के थ्रू माँ बाप की ट्रेनिंग हो जाएगी इस तरह माँ बाप को पता होगा यार इतना बड़ा वाक्य हमने किया अब इसके सामने में मैं कैसे करूं बिल्कुल ये इतना जबरदस्त रिवर्स फीडबैक मैकेनिज्म बोलते हैं इसको साइकोलॉजी में कि आपने उसको ठीक करते करना है और उसने आपको ठीक कर देना है समझ तो रहे बिल्कुल सो so, ये एक बगैर खर्चे के जीरो एजुकेशन जीरो टैलेंट जीरो स्किल जीरो मनी और बच्चा आपका सुनत पर तैयार हो रहा है और दुनिया का लीडर बन रहा है जिस दिन इस तरह के वाकत होना शुरू हो गए ना कौन के घरों में उस दिन बच्चा अकेले में शर्मिंदा होगा